ठंड में अगर आपने ये ट्राई नहीं किया तो फिर क्या किया। तो आज हम बना रहे हैं सर्दी खांसी जुकाम की देसी दवा, हमारा देसी काढ़ा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे एक पैन, उसमें ऐड करेंगे 2 कप पानी। जब तक पानी गर्म हो रहा है हम सभी वो आवश्यक सामग्री ले लेंगे जो हमें काढ़े में लगने वाली है। पानी गर्म हो चुका है, इसमें हमें ऐड करना है गुड़। गुड़ अपने स्वाद के अनुसार आप ले सकते हैं, कितना काढ़ा आपको मीठा या फीका पीना है। तो हम इसमें ऐड कर देंगे दालचीनी का टुकड़ा। जब तक पानी गर्म हो रहा है दूसरी साइड हम लेंगे 4 से 5 काली मिर्च, लौंग, 2 से 3 इंच अदरक का टुकड़ा, तुलसी के पत्ते ऐड करेंगे 6 से 7। इन सभी को अच्छे तरीके से पेस्ट बनाना है। इस पेस्ट को भी हम ऐड कर देंगे और काढ़े को अच्छे तरीके से बॉईल होने देंगे। इस काढ़े को जब तक हमें पकने देना है, जो हमने पानी लिया था उससे हाफ ना हो जाए। उससे आधा हो जाता है तो हमारा काढ़ा बनकर तैयार। घर पर इजीली बनने वाला ये काढ़ा गला दर्द, सर्दी खांसी में तुरंत आराम देता है। तो आप भी ट्राई करिए और ऐसी ही वीडियो के लिए हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद।